हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल वीकेबी स्टडीज़ में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा सीएनसी टर्निंग लेंथ में इंसर्ट चेंज कैसे करते हैं हम लोग। उससे पहले जिस यूजर ने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि मैं और लेटेस्ट से नई से नई वीडियो डालूँ प्राइम से रिलेटेड, तो आपको उनसे देख सकें। तो आइए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा सीएनसी मशीन में हम इंसर्ट टाइल चेंज या टूलिंग चेंज कैसे चेक करते हैं। सबसे पहले हम अपना मोड चेंज करते हैं, क्योंकि हमारी मशीन ऑटो मोड में चलती है, तो ऑटो मोड से जॉर्ज मोड में चेंज करते हैं। जॉर्ज मोड में चेंज करने के बाद हम प्रेस करते हैं टोरेट इंडेक्स का स्विच बटन और अपने टोरेट को रोटेट कराते हैं। हमें जो भी टूल या इंसर्ट चेंज करनी होती है उस पर वो फ्रंट पे लाते हैं और सामने लाते हैं, ताकि उसको हम आसानी से चेंज कर सकें। के बाद मैं एलन की से क्लैंप को खोलूँगा और एलन की या स्टार की जो भी इसमें यूज होती है उसको खोलूँगा। एलन की से क्लैंप खोलने के बाद मैं मैं इंसर्ट को बाहर निकाल लूँगा। इंसर्ट निकालने के बाद मैं टूल होल्डर को और इंसर्ट को अच्छे से एयर से साफ़ करूँगा, ताकि कोई भी चिप्स वगैरह उसमें ना रहे। और इंसर्ट को चेक करूँगा कि कौन सा कॉर्नर वेयर है या कौन सा कॉर्नर नया है। मैं नए कॉर्नर को उसमें टूल होल्डर में आगे की साइड फ्रंट की साइड रख दूँगा इसको, और दोबारा एलन की से स्क्रू को टाइट कर दूँगा अच्छे से, और क्लैंप के स्क्रू को भी टाइट कर दूँगा। मेरी स्टार्ट चेंज हो गई है। अब मैं दोबारा से ऑटो मोड में ले जाऊंगा उसको, क्योंकि हमारा प्रोग्राम है ऑटो मोड में ही चलता है। वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि ये आपका अपना चैनल है भाई।